दोस्तों, ये दोनों लड़के इस ट्रेन को उड़ाने के लिए इस ट्रेन के सामने इस फट्टा को रख देते हैं और यहाँ से भागने लग जाते हैं। तभी ट्रेन का ड्राइवर इसे देखकर चौंक जाता है और कहता है, ट्रेन के सामने किसने फट्टा रख दिया? और इधर ये लड़के दोनों भाग जाते हैं। तभी ट्रेन फट्टा पर चढ़ जाती है। फिर ट्रेन उड़ने लग जाती है और यह दोनों लड़के ट्रेन को देख रहे होते हैं। फिर यह लड़का भाग कर जाता है और इसे कहता है, तू ड्रोन से मुझे कंट्रोल करना। फिर यह लड़का एक ड्रोन के लटक कर ट्रेन की तरफ चला जाता है और फिर ट्रेन के ऊपर चला जाता है। फिर ट्रेन में से लाखों रुपए का एक बैग चुरा लेता है। तभी यह लड़का ड्रोन कंट्रोल करता है और इसके बाद यह लड़का ड्रोन के लटक कर वापस जमीन पर आ जाता है। तभी यह लड़का बैग खोल कर देखता है। तभी इसमें कुछ ऐसा निकलता है। उसे देखने से पहले अगर आप भी शिव भोले के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तभी लड़का इस बैग को खोल कर देखता है तो इसके अंदर पैसे नहीं निकलते हैं।